myself Rubina Chaudhary and today I am back with one new lecture of electrochemistry. Student, in our previous lecture of electrochemistry, we have seen how to write down a cell notation. That means we have seen ki in galvanic cell where we have to write down anode and where we have to write down cathode. So student, if this kind of cell notation is given to me and they ask you to write down this cell notation into cell reaction, then how we are going to do this conversion? That means cell notation ko hum kis tarah se cell reaction mein convert karenge, that we are going to see in today's lecture. So students, when I am talking about my cell notation, let us have a quick revision what we have seen in cell notation. Student, when I was talking about cell notation, which is already there in my previous lecture, we have seen that this vertical line which is present between is representing a vertical line is representing a electrode. So basically this is my electrode, and when I see this double vertical line, this double vertical line is going to represent a salt bridge. Okay students, so this is what we have seen. Apart from that student, we have seen that on left hand side, that means this is my LHS left hand side, anode will be placed. And on my right hand side, there will be a cathode. Okay students, which is on my RHS. This is what we have seen in our previous lecture. So students, if you have not seen cell notation, firstly go through that so that cell reaction becomes easier for you to understand. Now beta, if this kind of reaction is given to you and they are telling you to convert this reaction into cell reaction, then how we are going to convert? Let us try to understand. So let us quickly recall a galvanic cell. We know in galvanic cell there are two separate beaker, that means there are two half cell, first half cell and second half cell. Okay beta, in half cell there is a electrode which is immersed. So this is my electrode which is immersed, and we also know that an electrode is immersed in its own solution. Humne electrode ko usi ke solution mein add immerse kiya hai. Ye mera metal electrode hai aur ye iska metallic solution hai, to yahan pe mera solution aa gaya. Okay, now after doing that students, we have seen there is a salt bridge which is placed between both of them so that they are electrically connected with each other. Now what is a major part that we need to remember is that this is my left hand side and this is my right hand side. Now when I'm talking about left hand side is always going to act as a anode, and my anode is here negative, whereas my cathode is on the right hand side and my cathode is going to act as a positive electrode. We also have galvanometer attached at the top, and that galvanometer measure the amount of electricity that is produced during throughout the process. Now what if student, they tell you to convert this reaction into a cell reaction? There are certain rules, there are certain things that you have to take into consideration. Let us see one by one what are those things. It is very simple, but let us go step by step so that there is no confusion. First point, they tell you cell reaction corresponds to a reaction. It is assumed that humne ye maan liya hai कि राइट हैंड साइड पे कैथोड होगा और मेरा कैथोड पॉजिटिव होगा. वी हैव सीन राइट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड पे कैथोड है और उसके साथ साथ मेरा जो कैथोड है, माय कैथोड इज एक्टिंग एज अ पॉजिटिव इलेक्ट्रोड. फिर उसके बाद दिया हुआ है लेफ्ट हैंड साइड इज माय एनोड एंड एनोड इज गोइंग टू हैव अ नेगेटिव चार्ज.
ये मेरा लेफ्ट हैंड साइड है सेल का, यहाँ पे मेरे पास एनोड है और एनोड के ऊपर जो चार्ज है वो नेगेटिव चार्ज है। दिस इज़ व्हाट वी आर अवेयर सो फार। लेफ्ट हैंड साइड पे एनोड है, एनोड के ऊपर नेगेटिव साइन है, राइट हैंड साइड पे कैथोड है, कैथोड के ऊपर पॉजिटिव साइन है। ये हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के पहले ही लेक्चर से सुनते आ रहे हैं गैल्वेनिक सेल के टर्म्स में। फिर हमने बोला है ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। जो मेरा ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन होता है वो अकर होता है एनोड पे, मतलब हमेशा इवन इफ इट इज़ एन गैल्वेनिक सेल और इवन इट इज़ अ इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, बेटा यू ऑलवेज हैव टू रिमेंबर ऑक्सीडेशन हमेशा एनोड पे होता है और रिडक्शन हमेशा कैथोड पे होता है। सो टू रिमेंबर दैट वी हैव रिटन एन ऑक्स, एन ऑक्स मतलब एनोड पे ऑक्सीडेशन, एंड टू रिमेंबर दैट की रिडक्शन हमेशा कैथोड पे होता है वी हैव रिटन रेड कैट, एंड दिस इम्प्लाइज रिडक्शन एट कैथोड, ऑक्सीडेशन एट एनोड। दिस इज़ व्हाट वी आर अवेयर सो फार स्टूडेंट्स। यहाँ तक के कुछ भी न्यू नहीं है, ये सब हम लोग फर्स्ट लेक्चर ऑफ इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में देख चुके हैं। इसके बाद बोल रहा है कुछ स्टेप्स है जो फॉलो करने हैं आप जब सेल रिएक्शन लिखोगे, कुछ चीज़ें हैं जो आपको कंसीडर करनी है। बोलता है OHR, बेटा OHR इज ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन, OHR ऑन लेफ्ट हैंड साइड। ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन टेक प्लेस ऑन लेफ्ट हैंड साइड, मतलब जो सारे आपके ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रहे हैं वो कहाँ पे होंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे होंगे, क्योंकि लेफ्ट पे आपका एनोड है और एनोड पे ही ऑक्सीडेशन होता है। और बोलता है रिडक्शन हाफ रिएक्शन, RHR इज रिडक्शन हाफ रिएक्शन ऑन राइट हैंड साइड। अगर आपका एनोड ऑक्सीडेशन कर रहा है विच इज़ ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, तो आपका जो कैथोड है वो रिडक्शन करेगा जो आपके राइट हैंड साइड पे। पहला पॉइंट, दिस इज़ व्हाट दे आर टेलिंग यू। तो बेटा जब तुमने ये सेल नोटेशन लिया, तो सेल नोटेशन में भी मेरे पास सॉल्ट ब्रिज को अगर मैं सेंटर मान के चलूँ, तो ये वाला जो हिस्सा है ना बच्चा, ये वाला हिस्सा दिस इज़ एक्टिंग एज अ राइट हैंड साइड, और ये वाला जो हिस्सा है दिस इज़ माई एक्टिंग एज अ लेफ्ट हैंड साइड। राइट बच्चा, तो मेरे पास लेफ्ट हैंड साइड है और राइट हैंड साइड है। बोलता है लेफ्ट हैंड साइड पे ऑक्सीडेशन होगा और राइट हैंड साइड पे रिडक्शन होगा, दिस इज़ अ फर्स्ट थिंग दैट यू हैव टू रिमेंबर। सेकेंड पॉइंट बोलता है बेटा एड ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। अगर आपको सेल रिएक्शन लिखना है, पूरा टोटल सेल का रिएक्शन लिखना है, तो ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन को और रिडक्शन हाफ रिएक्शन को ऐड कर दो। लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट। पहले हम क्या करते हैं, अपने लेफ्ट हैंड साइड पे जो रिएक्शन है उसका ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन लिखते हैं, फिर हम अपने राइट हैंड साइड के पास जो रिएक्शन है उसका हाफ रिएक्शन लिखते हैं, एंड देन वी विल सी कि वो हमें क्या कहना चाहता है, और फिर हम उसके अकॉर्डिंग चेंजेस करेंगे। बच्चा पहला जो तुम्हारे पास था वो निकल था Ni, ओके, और उसने उसका स्टेट भी मेंशन किया हुआ है, सो माय निकल वाज इन सॉलिड स्टेट। अब हुआ ये, मेरे निकल ने जस्ट मेक श्योर, तुमको पता है कि एनोड पे हमेशा ऑक्सीडेशन ही होगा, और ऑक्सीडेशन इज नथिंग बट इट इज़ अ लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। ऑक्सीडेशन क्या है बेटा, तो ऑक्सीडेशन लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन है, और रिडक्शन क्या है बच्चा, तो रिडक्शन जो होता है मेरा इट इज़ नथिंग बट इट इज़ अ गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। ऑक्सीडेशन विल टेक प्लेस एट एनोड एंड रिडक्शन विल टेक प्लेस एट कैथोड। ये कुछ पॉइंट्स है जो मुझे मान के चलनी है। तो अगर बेटा निकल एनोड है और लेफ्ट हैंड साइड पे है, मतलब उसको ऑक्सीडेशन करना है, इतनी बात आपको पता होनी चाहिए। निकल ऑक्सीडेशन कर रहा है मतलब वो अपने दो इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है। तो बेसिकली आपके निकल ने क्या किया, निकल ने अपने दो इलेक्ट्रॉन को लूज करा और वो बन गया Ni2+। निकल 2+ बन गया और उसके जो दो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन्स निकल गए। तो मेरा जो रिएक्शन है Ni वो मुझे जाके दे रहा था आगे Ni2+,
और मेरे दो इलेक्ट्रॉन क्या हो गए, निकल गए। ये जो स्टेप है इसको हम बोलेंगे ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। और ये किस पे हो रहा है बेटा, ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन, तो ये हो रहा है एट एनोड। सो आई विल राइट डाउन स्टूडेंट्स, इट इज माय ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन एट एनोड। दिस इज व्हाट वी हैव सीन सो फार। अब इसके बाद स्टूडेंट्स अगर हम देखें तो वी विल ट्राई टू सी कि मेरे को बोल रहा है सेकेंड पार्ट पे देखो। तो when I'm looking at my second half reaction, that is on my right hand side, तो he has already specified you कि right hand side पे RR, right पे reduction होगा, right पे reduction होगा, और reduction is nothing but a gain of electron। तो होता ये है यहाँ पे बेटा, your aluminium which was already 3+, आपका aluminium 3+ था, 3+ था मतलब उसने ऑलरेडी 3 इलेक्ट्रॉन किसी को डोनेट किए थे होंगे, इसलिए उसको ऑक्सीडेशन नंबर 3+ है और वो पॉजिटिव चार्ज गेन कर रहा है। तो ये क्या करने वाला है आपका एल्यूमिनियम बच्चा, आपका एल्यूमिनियम अभी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन करेगा, मतलब उसने 3 इलेक्ट्रॉन गेन किया। देखो एल्यूमिनियम 3+ था और बाद में आपका एल्यूमिनियम कितना हो गया, सिर्फ Al रह गया। तो इससे ये पता चल रहा है कि एल्यूमिनियम ने जो अपने इलेक्ट्रॉन्स हैं उसको, एल्यूमिनियम ने किसी के इलेक्ट्रॉन लूज करके अपने चार्जेस को, किसी के इलेक्ट्रॉन को गेन करके अपने +3 के चार्ज को लूज कर दिया और यहाँ पे आ गया मेरे पास एल्यूमिनियम। साथ साथ में यहाँ पे आपने उसका स्टेट भी लिख दिया। ये जो रिएक्शन हो रहा है इसको हम बोलते हैं रिडक्शन हाफ रिएक्शन एंड इट विल टेक प्लेस एट कैथोड। सो नाउ आई हैव स्टूडेंट माय ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन एंड आई हैव माय रिडक्शन हाफ रिएक्शन। नाउ व्हाट आई एम सपोज टू डू इज लेट अस ट्राई टू सी व्हाट डज अ सेकेंड पॉइंट से, बोलता है ऐड कर दो, ऐड ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन एंड रिडक्शन हाफ रिएक्शन टू गेट ओवरऑल रिएक्शन। ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन को और रिडक्शन हाफ रिएक्शन को ऐड कर दो ताकि आपको ओवरऑल रिएक्शन मिल जाए, जिसमें बोलता है व्हाइल एडिंग इलेक्ट्रॉन मस्ट गेट कैंसल्ड फॉर यू कैन बी मल्टीप्लाई विद द सुटेबल फैक्टर। ओके बेटा, तो उसने एक चीज़ बोली है कि जब आप ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन को और रिडक्शन हाफ रिएक्शन को ऐड करोगे तो उस टाइम पे इधर जो दो इलेक्ट्रॉन्स है और इस तरफ जो 3 इलेक्ट्रॉन्स है वो कैंसिल हो जाने चाहिए। आपको कभी भी इलेक्ट्रॉन्स नहीं चाहिए वाइल राइटिंग डाउन आप ओवरऑल रिएक्शन। जब आप फाइनल रिएक्शन लिखोगे, जब आप फाइनल रिएक्शन लिखोगे तो देयर हैज़ टू बी अ नो प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो बेटा इधर निकल के पास क्या हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉन है जो उसने लूज करे और यहाँ पे एल्यूमिनियम के पास क्या है, 3 इलेक्ट्रॉन है। डायगोनली इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएंगे, यहाँ का इलेक्ट्रॉन कैंसिल होता है, यहाँ का और यहाँ का इलेक्ट्रॉन कैंसिल होता है। बट इफ़ आई सी तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और यहाँ पे 3 इलेक्ट्रॉन है। बोलता है अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम नहीं है तो आप इसे किसी भी सुटेबल नंबर से मल्टीप्लाई कर दो ताकि आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स सेम हो जाए। तो इफ़ आई लुक एट दिस पर्टिकुलर थिंग, मैं अपने ऊपर वाले को 3 से मल्टीप्लाई कर दूं और मैं अपने नीचे वाले को 2 से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या होगा, मेरे जो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो 6 हो जाएंगे दोनों तरफ। ठीक है बेटा, तो क्योंकि मुझे अपना इलेक्ट्रॉन कैंसिलेशन करना था मैंने 3 निकल लिया, 3 निकलने, दो दो इलेक्ट्रॉन लूज करे और टोटल 6 इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्या हो गए बच्चा, निकल गए। मेरे दो एल्यूमिनियम थे, मेरे हर एल्यूमिनियम ने 3 इलेक्ट्रॉन को लूज किया तो मेरे दो एल्यूमिनियम ने इन टोटल 6 इलेक्ट्रॉन को लूज किया और आई गॉट 2Al+। बेटा इस तरह से व्हाट आई हैव डन इज आई हैव मेड द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स सेम ऑन ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन एंड रिडक्शन हाफ रिएक्शन सो दैट दे गेट कैंसिल ईच अदर। इसका मतलब क्या हो रहा है, 3 निकलने 6 इलेक्ट्रॉन को लूज किया, वहीं पे दो एल्यूमिनियम ने
6 इलेक्ट्रॉन को गेन कर लिया। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जैसे ही सेम हो जाए, व्हेन यू गेट अ सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑन राइट हैंड साइड एंड लेफ्ट हैंड साइड डायगोनली, आप इसको क्या कर दोगे, कैंसिल कर दोगे। ये 6 इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो गए और ये 6 इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो गए। जब हम सेल नोटेशन लिख रहे थे तो मैंने बोला था सेल नोटेशन में आपको इलेक्ट्रॉन को नहीं बैलेंस करना है, आपको बैलेंस इक्वेशन की ज़रूरत नहीं है। बट जब मैं सेल रिएक्शन लिख रही हूँ तो सेल रिएक्शन में एवरीथिंग हैज़ टू बी बैलेंस्ड। आपके चार्जेस बैलेंस होने चाहिए, आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कैंसिल करने के लिए उनको भी बैलेंस करना पड़ेगा और फिर आप उनको कैंसिल कर दोगे। नेट रिएक्शन में आपको कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं चाहिए। तो व्हाट आई विल गेट इज, स्टूडेंट, आई विल गेट हियर इज माय थ्री निकल प्लस 2Al3+ विल गिव मी 3Ni2+ और साथ साथ में मुझे यहाँ पे मिल जाएगा 2Al। बेटा देखो, यहाँ पे 3 निकल है, यहाँ पे 3 निकल है, बैलेंस है। यहाँ पे 2 एल्यूमिनियम है, यहाँ पे 2 एल्यूमिनियम है, बैलेंस है। 2 3s are 6, 6 charges है, 3 2s are 6, 6 charges है। दैट मीन्स दिस इज माई ओवरऑल रिएक्शन। ये जो मेरा रिएक्शन है, दिस इज माई ओवरऑल रिएक्शन। और हमेशा हमें ओवरऑल रिएक्शन को लिखना पड़ता है विद दी हेल्प ऑफ सेल नोटेशन। इसके ऊपर बहुत सिंपल से 2 मार्क्स के या 3 मार्क्स के न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं आपके बोर्ड एग्जाम्स में एज वेल। न्यूमेरिकल की बात हम आगे जाके अपने लेक्चर्स में दोबारा से करने वाले हैं। तो यहाँ पे बेटा, दिस इज हाउ यू हैव कन्वर्टेड योर सेल नोटेशन इन टू अ सेल रिप्रेजेंटेशन। लेट अस टेक फ्यू मोर एग्जाम्पल बट इन अ मोर क्विकलियर मैनर। बट बिफोर दैट लेट अस सी वॉट आर दिस रूल्स विच आर अदर देन रिटन। एड ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन एंड रिडक्शन हाफ रिएक्शन टू गेट अ ओवरऑल रिएक्शन। आप दोनों ऑक्सीडेशन और रिडक्शन को ऐड कर दो। वाइल एडिंग इलेक्ट्रॉन मस्ट गेट कैंसल्ड। आपको इलेक्ट्रॉन को कैंसिल करना है। फॉर दिस, अगर वो कैंसिल नहीं हो रहे हैं, देन वी कैन मल्टीप्लाई इट बाय एनी सुटेबल फैक्टर। हम उसको किसी भी सुटेबल फैक्टर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। नो इलेक्ट्रॉन शुड अपियर इन ओवरऑल रिएक्शन। जब आप ओवरऑल रिएक्शन करोगे तो वहाँ पे एक भी इलेक्ट्रॉन्स नहीं होने चाहिए। अपार्ट फ्रॉम दैट स्टूडेंट, वो बोल रहा है इंडिविजुअल हाफ रिएक्शन कैन बी रिटर्न विथ 1 or more इलेक्ट्रॉन, ओवरऑल रिएक्शन मस्ट बी बैलेंस। इंडिविजुअल हाफ रिएक्शन जब मैंने निकल का लिखा था, ये 3 नहीं था। दैट मीन्स अगर आप सिंगल सिर्फ ऑक्सीडेशन लिख रहे हो तो अनबैलेंस इलेक्ट्रॉन भी चलेगा, आप सिर्फ रिडक्शन लिख रहे हो तो भी अनबैलेंस चलेगा। बट जब आप नेट रिएक्शन लिख रहे हो तो आपका इलेक्ट्रॉन का नंबर बैलेंस होना चाहिए। दिस इज वॉट वी हैव सीन स्टूडेंट्स सो फार। Now moving ahead, we will take one more example. My example is very simple. मेरे पास zinc है, फिर वो मुझे दे रहा है Zn2+, molarity हमने ऐसे ही assume कर ली है, 1 molar है। ये मेरा salt bridge है, यहाँ पे H+ है और ये मेरा H2 है। बेटा मेरे पास ऐसा कुछ एक रिएक्शन दिया हुआ है सेल नोटेशन के फॉर्म में और वो आपको बोल रहा है कि कन्वर्ट करो इसको सेल रिएक्शन में, कन्वर्ट करो इसको सेल रिएक्शन में। तो बच्चा जब आप इसको सेल रिएक्शन में कन्वर्ट करने जाओगे तो फर्स्ट थिंग इज़ वेरी क्लियर इन योर माइंड कि यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो आप क्या लिख दोगे, Zn ने क्या किया बच्चा, Zn ने अपने 2 इलेक्ट्रॉन को लूज करा और वो बन गया Zn2+ और 2 इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गए। इसे हम बोलते हैं ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन एट एनोड। ये मेरा ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन है बच्चा, किधर, एनोड पे। फिर यहाँ पे मुझे दिख रहा है H+ आयंस। क्या बता रहा है बच्चा, H+ आयंस मतलब तुम्हारे पास हाइड्रोजन आयन है और ये रिडक्शन करने वाला है। दैट मीन्स योर H+ आयन विल गेन 1 इलेक्ट्रॉन और वो आगे जाके बन जाएगा H। लेकिन बेटा हमें पता है हाइड्रोजन हमेशा डायएटॉमिक होता है, मतलब वो हमेशा H2 के फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, इसलिए ये भी 2 इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है और ये 2H+ बन जाएगा। ये दोनों को मैं ऐड कर सकती हूँ बिकॉज मेरे पास
ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन में जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने ही रिडक्शन हाफ रिएक्शन में है. नाउ दिस इज माय रिडक्शन हाफ रिएक्शन एट कैथोड. ये मेरा रिडक्शन हाफ रिएक्शन है जो कहाँ पे हो रहा है, कैथोड पे हो रहा है. नाउ लेट अस राइट डाउन Zn plus 2H plus will give me Zn2 plus plus H2. और ये मुझे मिल गया मेरा फाइनल रिएक्शन. एंड दिस इज वॉट इज माई फाइनल रिएक्शन. बच्चा यहाँ पे इफ यू सी, देखो बहुत क्लियरली समझ रहा है, जिंक ऑक्सीडेशन करके Zn2 plus बन गया और 2H plus रिडक्शन करके H2 बन गया. ये एक ऐसा रिएक्शन है जहाँ पे ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और एट अ टाइम रिडक्शन भी हो रहा है. एंड दिस इज माय रिडॉक्स रिएक्शन. और बेटा इसी तरह से यू गेट एन नंबर ऑफ एग्जांपल्स जहाँ पे वो आपको सॉल्व करने को बोलते हैं. इफ़ आई टेक वन न्यू अनदर एग्जांपल, मेरे पास जिंक है और वो मुझे दे रहा है Zn 2 प्लस, एट द सेम टाइम मेरे पास था Cu 2 प्लस और वो मुझे बाद में दे रहा है Cu. इस तरह से दिस इज व्हाट अ क्वेश्चन इज गिवन टू यू एंड दे आर टेलिंग यू स्टूडेंट टू कन्वर्ट दिस रिएक्शन इनटू सेल रिएक्शन. व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई नो वेरी क्लियरली नाउ माय दिस इज एनोडिक पार्ट और यहाँ पे ऑक्सीडेशन होगा, ये कैथोडिक पार्ट है, यहाँ पे रिडक्शन होगा. मुझे पता है मेरा जिंक अपने दो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और बन जाएगा Zn2+. दिस इज माय ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन एंड इट इज गोइंग टू टेक प्लेस एट एनोड. फाइन स्टूडेंट्स, अब दूसरा है मेरे पास Cu2+, वो मुझे मेरे कॉपर ने अपने दो इलेक्ट्रॉन को गेन किया और बन गया Cu. दिस इज माय रिडक्शन हाफ रिएक्शन एट कैथोड. ये मेरा रिडक्शन हाफ रिएक्शन है किस पे, कैथोड पे. अब मुझे क्या करना है, मुझे नेट रिएक्शन लिखना है. मैं सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को कैंसिल कर रही हूँ, मैंने लिख दिया Zn plus Cu2 plus will give me Zn2 plus plus Cu. इधर से समझ रहा है, जिंक ने ऑक्सीडेशन किया Zn2+ बन गया और कॉपर ने रिडक्शन किया और बन गया Cu2+ से Cu. सो स्टूडेंट दिस इज हाउ वी हैव टू फॉलो अ वेरी बेसिक रूल टू कन्वर्ट सेल नोटेशन इनटू सेल रिएक्शन. बट अगेन इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक बेटा, वेर यू विच इज़ वेरी मच नीडेड वाइल सॉल्विंग द न्यूमेरिकल्स. लाइक दे गिव यू वेरी सिंपल न्यूमेरिकल्स, ऐसा कुछ वो आपको दे देंगे एंड दे विल टेल यू टू कन्वर्ट दिस रिएक्शन इनटू सेल रिएक्शन. एंड दिस वाज देयर इन योर क्वेश्चन पेपर ऑफ 2019 बोर्ड एग्जाम वेयर इट वाज आस्क्ड फॉर समहाउ 2 to 3 marks. सो यू कैन अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस ऑफ दिस टॉपिक, वेरी सिंपल टॉपिक विच कैन गिव यू अ 2 to 3 marks इन अ वेरी सिंपल वे. तो इसने आपको इस तरह से करना होगा. वहाँ पे वो एट द सेम टाइम बोलेगा कि आइडेंटिफाई कर लो आपका एनोड कौन सा है, कैथोड कौन सा है, या आगे वो आपके न्यूमेरिकल में कुछ और चीज़ें इंक्लूड होंगी जो हम अपने आगे के लेक्चर्स में कवर करके इस तरह के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे हमारा आज सेल नोटेशन को सेल रिएक्शन में कन्वर्ट करने का टॉपिक ख़त्म होता है. आई होप आप लोगों को सारी बातें समझ में आ गई होंगी. दैट्स ऑल फॉर टुडे स्टूडेंट्स. थैंक यू एंड keep watching my lectures.